मेरा नाम विजय है। मैं सूरत से आया हूँ। मेरे को कराटे का 6-7 साल से प्रॉब्लम था। अभी मैंने 2 महीने पहले ऑपरेशन करवाया और अभी एकदम रेडी कंप्लीट हो गया है, एकदम बढ़िया। अभी कराटे का भी आवाज़ चला गया है, एकदम बढ़िया, नींद भी आ रही है, एकदम मस्त। और सांस कैसी आ रही है? और श्वास में भी एकदम, जो पहले जो दिक्कत होती थी ऐसा अभी नहीं है। अभी श्वास लेने में भी बहुत मज़ा, एकदम मस्त। मतलब कि समझ लो कि नाक पूरा अंदर से खुल गया है और नींद भी अच्छी आने लगी अभी तो। और सुबह जब उठते हैं तो कैसा लगता है? फ्रेशनेस रहती है कि नींद आती सुबह है? सुबह में भी एकदम मस्त फ्रेशनेस रहती है। जैसे 5:30-6 बजे ऐसे नींद भी उठ जाती है, एकदम मस्त बढ़िया नींद आ जाती है। बस 11-12 बजे सोता हूँ तो भी 6 बजे तो ऐसे ही नींद उठ जाती है, एकदम बढ़िया। 6 घंटे में तो एकदम मस्त नींद भी आ जाती है। पहले दिन भर आप कुछ बताते ना, गाड़ी चलाते समय क्या होता था? हाँ, वो पहले क्या रहता था कि थोड़ा कराटे के हिसाब से थोड़ा बहुत परेशानी रहती थी। सुबह में खाने के बाद भी मैं सो जाता था 8 बजे। समझ लो खा पी के बैठा हूँ नाश्ता करके, तब भी नींद आ जाती थी और 1 घंटा सो जाता था तब तो। अभी तो एकदम बढ़िया, अभी नींद भी नहीं आती है और एकदम बढ़िया सा अभी तो हो गया है ऑपरेशन के बाद तो।